हाँ बस तुम यही करो, ये नहीं कि कुछ ढंग का रख लिया। अरे यार कितना कड़वा है, कैसे पी लेते हो तुम लोग इसको। अबे ये दाल बांस मार रही है, पिछले 4 दिन से तुम लोग इसको खा रहे हो, अब तो फेंक दो, अब तो मैं भी इसको फ्रेश नहीं रख सकता। चलो बीमार पड़ोगे तुम। चुप है, अभी और 2 दिन चलेगा। ये क्या है, ये सफेद ये वो तो नहीं है। भाई भाई मैं नहीं रख सकता इसको भाई, ये फ्रीज में रखने की चीज थोड़ी है भाई। अबे मैं नहीं रख सकता। अबे सालो पुलिस मुझे पकड़ के ले जाएगी, तुम तो सालो खिड़की कूद के भाग जाओगे। यार कहाँ फंस गया इन लोगों के बीच में। अबे ये कौन है। अबे ओ भाई सुन। अबे हेलो। ओ अबे जिंदा है कि मर गई ये तो बता। ओ बेंजी बेंजी। अबे साले तेरी माँ को बर्फ का टुकड़ा मारो, किसको छोड़ के गया यार। हेलो।